एक छोटा बच्चा खेत में बैठा तरबूज के बीज बो रहा था। तभी पीछे से एक भूखा मगर प्यारा सा खरगोश आता है और तरबूज खाने के लिए खुदाई करने लगता है। बच्चा गुस्सा हो जाता है और डांटता है, तो खरगोश डर कर भागता है। थोड़ी देर बाद एक बड़ा सांप झाड़ियों से निकलकर बच्चे की तरफ फुफकारता है। बच्चा डर के मारे चिल्लाते हुए खेत में दौड़ता है। उसी वक्त एक बिल्ली पेड़ पर बैठी देख रही होती है। वो फुर्ती से नीचे आती है और सांप पर जोरदार हमला कर देती है। सांप डर कर रेंगता हुआ भाग जाता है। बिल्ली बच्चे को अपनी पीठ पर बैठाकर एक छांव वाले पेड़ के नीचे लाती है और गरम गरम नूडल्स खिलाती है। बच्चा मुस्कुराता है, फिर अचानक उदास हो जाता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।